अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मदनी ताहिर हाजिर है आपकी खिदमत में आज की नई वीडियो के साथ। व्यूवर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि ज़्यादातर जो वीडियोस आपको मेरे चैनल पर देखने को मिलती हैं वो लैंड क्रूज़र 80 सीरीज़ गाड़ियों के हवाले से होती हैं। तो आज भी मैं आपकी खिदमत में जो गाड़ी शेयर करने वाला हूं वो एक लैंड क्रूज़र 80 सीरीज़ गाड़ी है। तो आइए मज़ीद अब हम इस गाड़ी की डिटेल में जाएंगे। आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। मैं इस गाड़ी की मुकम्मल डिटेल कीमत समेत आपके साथ शेयर करूँगा। तो चलिए बात को हम अपनी स्टार्ट करते हैं। ये गाड़ी टोयोटा लैंड क्रूज़र LC 80 सीरीज़ गाड़ी है। मॉडल इस गाड़ी का 1993 यानी कि 1993 का बताया गया है। 2006 में गाड़ी को इंपोर्ट किया गया है। 2007 की रजिस्टर गाड़ी है। ओरिजिनल गाड़ी की बॉडी बताई गई है और मीरपुर आज़ाद कश्मीर की गाड़ी की रजिस्ट्रेशन है। लंदन मॉडल गाड़ी है। मैनुअल इस गाड़ी में आपको ट्रांसमिशन इंस्टॉल मिलेगा। उसके अलावा बात करें इस गाड़ी के इंजन के हवाले से तो इस गाड़ी में आपको एक ओरिजिनल 1HDT 4200 सीसी 6 सिलेंडर इंजन इंस्टॉल मिलेगा। इस गाड़ी का इंजन मई 2020 में ओवरहॉल्ड किया गया है ब्रांड न्यू जापानीज पार्ट्स के साथ और इंजन इस गाड़ी का 30,000 किलोमीटर चला हुआ है। टर्बो रिबिल्ट है। न्यू नोजल्स गाड़ी में इंस्टॉल है। फ्यूल पंप भी इस गाड़ी का रिकैलिब्रेटेड है और वायरिंग भी इस गाड़ी की रीडन की गई है और जेन्युइन 7 सीटर गाड़ी है और इस गाड़ी में आपको एक सनरूफ ऑपरेशनल इंस्टॉल मिलेगी। काफ़ी अच्छी कंडीशन है गाड़ी की। AC की कूलिंग भी इंतहाई अच्छी है जिसकी रीच जो है वो 3rd सीट तक है। ओरिजिनल इंटीरियर इस गाड़ी में आपको मिलेगा और इस गाड़ी के फ्रंट पर आपको एक स्नॉर्कल भी इंस्टॉल मिलेगा जो कि वर्किंग है। इंटीरियर का इस गाड़ी का आप व्यू देख सकते हैं। माशाल्लाह काफ़ी साफ़ सुथरा गाड़ी का इंटीरियर है। सीट्स डैशबोर्ड आपको अच्छी कंडीशन में मिल जाएंगे। मैनुअल गियर इस गाड़ी में आपको इंस्टॉल मिलेगा। तो काफ़ी रिलायबल गाड़ी है। हाफ सेल्फ स्टार्ट और 4x4 गाड़ी है। 4x4 सिस्टम में थोड़ा सा शाफ्ट का कोई वर्क है गाड़ी में, बाकी बिल्कुल इस गाड़ी में किसी किस्म के कोई वर्क की रिक्वायरमेंट नहीं है। कलर इस गाड़ी का जैसा कि आप देख सकते हैं कि ग्रे है और अंदर से गाड़ी शॉवर्ड बताई गई है। कीमत भी इस गाड़ी की मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा, लेकिन उससे पहले अगर आपको ये गाड़ी पसंद आ रही है तो वीडियो को यहीं पर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के निशान को ऑल पर ज़रूर सेलेक्ट करें ताकि आप तक ऐसी डेली की नई वीडियोस लैंड क्रूज़र गाड़ियों के हवाले से पहुंच सकें। तो वीवर्स, इस वक्त ये गाड़ी लाहौर सिटी में खड़ी हुई है। इसके मालिक के मुताबिक इस गाड़ी की जो डिमांड यानी कि कीमत है वो है जी 32,50,000 रुपये और इस गाड़ी के मालिक का राब्ता नंबर 0322000032। ये आप इस नंबर पर व्हाट्सएप और कॉल दोनों ही कर सकते हैं। ये नंबर आपको मेरे फेसबुक पेज पर इस गाड़ी की डिटेल के साथ मिल जाएगा जिसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। गाड़ी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।